हे गाइस, मी रानी रानी दुनिया के आपण के फिर से स्वागत करछे। आज मैं आपण के साथ शेयर करमी आलू पकोड़ी रो रेसिपी बट टिक्के डिफरेंट स्टाइल रे। तो आपण माने मो रेसिपी देखो जदि टिक्के भी भल लगा तो प्लीज लाइक टिक कर देबे और सब्सक्राइब करबा नहीं भूलबे। तो चलून जमा मोर किचन के। तो इठाने मुई नहीं 5टा आलू आ मुईटा धोई करी ता छिलका हल्का उसके करी आनी छे आ एबे मुईटा कि इठाने ग्रेट कर देमी आ पूरा जनता छोट छोट ही जबा हे हिसाब रे मुई ग्रेट करमी इठाने। इना सब आलू के ग्रेट कर सारा पर एबे मुईटा के धोई देमी भल से 2-3 थर धोइबे एटा के नेले तार मैला पैन टिसी न जेते बेले पैन पूरा सफा नहीं दिसबा हेते बेले एटा के धोई देबे। इना मोर आलू धुआ सरीगला ये मुझे काटमी कच्चा मिर्चा और 2टा प्याज नहीं थी तो यहाँ मुझे पूरा छोट छोट करी काटिदेमी। इन मोर सब कटाकटी सरीगला मुई आलू के पूरा भल से छानी देमी और चिपे कर के बाहर करावा कहीं पैन थी भल से नहीं हुए तो भल से चिपे करें सेटा के। आलू के पैन ठानु छानी कर बाहर कर सारा पर मुझे से काटला प्याज के मुझे देमी तार कच्चा मिर्चा भी देमी आउ मुई जे रखी थी धनिया पत्र टिके भी काटी कर रखी थी हेटा के भी मुझे देमी एठाने भलसे सानी देमी एटा के। एटा मैंने सब भल से सानी गला मुझे बेसन भी दे देमी। ये सब के में भल से मिक्स कर देमी जनता सब भल से मिसी जावा हे हिसाब से मुझे के मिक्स कर देमी। इना मत बेसन टी कम लगला तो मुझे आउ टिके देली आउ टिके सानली तापर मुझे नून टिके देली आउ गुण मिर्चा टिके दीछे हल्दी टिके भी दीछे आ मसला जो आम घर बनासु हेटा भी टिके देली आ तारपर मुझे पैन देमी बेसी पैन थोड़ी थी नहीं देवे ना खचलु हो जावा एटा तो टिके टिके कर देवे आ मुझे पैन देली आमर थोड़ी थी हो गला। अच्छा मुझे तेल बसई गरम हो जाइए आ मुझे छानबार स्टार्ट करदेली।
ଏଇନା ମୋର ପକୋଡ଼ି ଛଣା ସରିଗଲା ଆଉ ଏଛେନ୍ ମୁଇଁ ଏଠାନେ ପକୋଡ଼ି ଲାଗି ମୁଇଁ ଚଟନି ବି ବନାମି ତ ଚଟନି ଲାଗି ମୁଇଁ ନେଇଛେ ଅଦା ଲେସୁନ ଆଉ କଞ୍ଚା मिर्चा ଆଉ टमाटर भी ଆଉ धनिया पत्तर तो देखो मैं केन्ता बनाछे चटनी। तो मोर चटनी इठाने रेडी हो गला आउ इठाने मैं सर्व करके आनी पकईछे केनता गला जरूर बताबे। थैंक यू टाटा।